हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। कृतिक मॉम्स ब्यूटी में ये हमने कच्ची हल्दी की सब्जी बनाई है जो मारवाड़ की प्रसिद्ध है, राजस्थान मारवाड़ की। सबसे पहले हमने पनीर फ्राई किए हैं। ये कम से 200 ग्राम पनीर लिया है हमने। ये हमने इसमें देसी घी डाला है। गाइस, ये घी में बनती है सब्जी। कम से कम ये 100 ग्राम घी लिया है हमने। इसको मेल्ट होने देंगे। ये हमारा घी मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम लहसुन फ्राई करेंगे। ये कम से कम 4 जो लहसुन की गांठें होती है वो है। इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे। भाई, फ्राई करके डालने में बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है लहसुन का। थोड़ा ब्राउन कर लेंगे बस। अब इसको निकाल लेंगे। ये ब्राउन हो चुका है लहसुन। अब हमने ये 250 ग्राम हल्दी को कद्दूकस कर लिया है। अब इसको हम कम से कम 25 मिनट फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन हो सब निकल जाता है। बस कम से कम 20-25 मिनट इसको फ्राई करना है। अब उसको हटा दिया है, निकाल लिया है। अब हमने इसमें और घी लिया है। जीरे का तड़का लगाएंगे। हींग। अब इसमें प्याज डाल देंगे बारीक चॉप करके, और हरी मिर्च। थोड़ा सा ब्राउन होने पकाएंगे इनको। कंटिन्यू चलाना है गाइस इसको। अब हरी मिर्च डाल दिए इसमें बारीक चॉप करके। गाइस, राजस्थान मारवाड़ की प्रसिद्ध कच्ची हल्दी की सब्जी है, आप भी जरूर ट्राई कीजिएगा। अभी सर्दी के मौसम में तो बहुत हल्दी आ रही है गाइस। अब इसका अचार भी बना सकते हैं, मैंने वीडियो में डाल रखा है हल्दी का अचार। मैंने नमक, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर लिया है। मसाले आपके टेस्ट के अनुसार ले सकते हो आप। मसाला फ्राई करेंगे अच्छे से। देखिए गाइस, बिल्कुल। अब इसमें टमाटर डालेंगे। 4 कटे हुए 4 टमाटर लिए हैं, इनको बारीक काट लिया है। तो अब इसमें 500 ml दही लिया है। ये 500 ग्राम है गाइस। अब इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए गाइस, कितना अच्छा कलर आया है। अब इसमें 250 ग्राम मटर डाल देंगे। देखिए गाइस, कितनी टेस्टी सब्जी बन रही है हमारी। अब इसमें जो हल्दी फ्राई की थी वो डाल देंगे। गाइस, आ रहा है ना देख के मुंह में पानी? तो फटाफट हल्दी लाइए और सब्जी बनाइए। देखिए गाइस, कितना अच्छा कलर आया है हमारी सब्जी का, और खाने में तो बिल्कुल लाजवाब है।
और जो पनीर फ्राई किए थे वो डाल देंगे। देखिए गाइस, बिल्कुल रेडी है हमारी। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। रेडी है। इसमें थोड़ी सी मलाई डाल देंगे। मलाई को फेंट के डालनी है गाइस, नहीं तो ये फट जाती है। अब इसमें धनिया गार्निश कर देंगे। तो लीजिए, हमारी तैयार है गर्मा गर्म कच्ची हल्दी की सब्जी। गाइस, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। बिल्कुल रेडी है हमारी। आज हमने इसके साथ पूड़ी बनाई है। ये हल्दी सब्जी, टमाटर मिर्ची और हलवा बनाया है। बिल्कुल तैयार है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।